कितनी बार कहा है चावल बोने की मशीन आती है फिर भी मुझसे काम कराती है। अरे ये क्या, कछुए के अंडे। चंपा ये देख कछुए के अंडे। फिर से खेलने लग गया। ये देख कछुए के अंडे। ये ले। ये क्या, कछुए के अंडे? मतलब तू झूठ नहीं बोल रहा था। मोटू हमें कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। अब रोना बंद कर। ये तो बड़ी चालाक है, हमें प्लान बी पे काम करना होगा। दारू की खुशबू, वो भी खेत में। बारिश आ रही है, मैं घर पे जा रहा हूँ। अरे काम तो पूरा करके जाओ। तूने तो कमाल ही कर दिया।